तो हेलो गाइस, मैं आज आपको वीडियो में बताऊंगा कि अपना RX-Z है, जो ये देख सकते हैं आप RX-Z है, इसमें क्या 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 प्रॉब्लम हुआ है करके। तो लास्ट टाइम मैंने इंजन पोर्टिंग का वीडियो डालता, इंजन तो पोर्ट हुआ था पर एक प्रॉब्लम आया था क्योंकि गाड़ी में जो पिस्टन था वो पिस्टन की रिंग अच्छी थी, पिस्टन का ब्लॉक थोड़ा था, जो ब्लॉक है वो ब्लॉक थोड़ा सा टेढ़ा है शायद से, उसमें थोड़ा सा ये आया वोवल टाइप आ गया तो पिस्टन आवाज़ कर रहा है। तो आज हम करेंगे, वो पिस्टन को निकालेंगे, पिस्टन को नया बोर मारेंगे। लास्ट कुछ तो पिस्टन मेरा 125 का था, अभी 150 का मारना पड़ेगा क्योंकि एक साइज़ तो ऊपर करना ही पड़ेगा। तो अभी देखते हैं, मैं खोलता हूँ पूरा, गाड़ी खोलने के बाद लेथ पे लेके जाता हूँ। लेथ के बाद फिर पूरा फिट करेंगे हम, लेथ पे अच्छे से हमारे ये करेंगे, बोर करेंगे, पिस्टन डालेंगे, फिर आके वापस गाड़ी में इंस्टॉल करेंगे। मैं आपको दिखाता हूँ कि अभी आवाज़ कैसे गाड़ी में आ रहा है और उसके बाद आवाज़ कितना चेंज होगा, क्या होगा। जितना आवाज़ अभी आ रहा है उससे कितना कम आवाज़ आएगा आपको मैं दिखाता हूँ, वीडियो देखते रहिए। ये अपनी गाड़ी हो चुकी है स्टार्ट, अभी देखता हूँ। देखो ये तो एग्जॉस्ट का आवाज़ है और इंजन का कितना आवाज़ आ रहा है मैं आपको दिखाता हूँ, आप सुन सकते हो तो आपको पता चलेगा। आ रहा है आपको आवाज़, ये आवाज़ पूरा निकल जाएगा क्योंकि आवाज़ तो बहुत है, मतलब जो एग्जॉस्ट का साउंड है उसके बराबर ही ये आवाज़ आ रहा है। तो ये ओवर इरिटेट कर रहा है और गाड़ी के लिए भी अच्छा नहीं है। तो इसका आज हम काम करेंगे, पूरा ब्लॉक हेड ओपन करेंगे, सब निकाल के नया पिस्टन मारेंगे। जैसे मैं आपको बताया, मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे कैसे हम सब करेंगे और उसके बाद कितना आवाज़ कम होगा वो भी मैं आपको दिखाता हूँ वीडियो में। आप देख सकते हो गाड़ी ओपन करना चालू किया धीरे धीरे, अभी टैंक वैंक सब ओपन करना पड़ेगा। ओपन होने के बाद दिखाता हूँ मैं आपके आगे। देख सकते हो ऐसे कुछ अभी ओपन हो चुके हैं। इंजन तो देखो ब्लॉक हेड हमने निकाला है और अभी गाड़ी का सब पैनल वैनल यहाँ पे रखा है। बाद में भी मुंबई जाएंगे, मुंबई जाके बोर और करा के आपको आगे का दिखाता हूँ कि क्या क्या हम करने वाले हो आवाज़ कम करने के लिए। ये देख सकते हो 150 का हमने पिस्टन लिया है, नया पिस्टन लिया है। अभी भाई वो हिसाब से लेथ पे सेट कर रहे हैं, सेट होने के बाद वो बोर करके लाएंगे, उसके बाद वापस से हम फिट करेंगे अपनी गाड़ी पे। तो गाइज़ हमने वो जो मैं ब्लॉक बताया था, वो ब्लॉक तो मैंने जो बोर करके था वो बोर करके तो लाया है। अभी उसको फिट करके देंगे, तो फिट करने के पहले पूरा उसका क्लीनिंग करना पड़ेगा। तो पहले तो इसका क्लीनिंग करके लेंगे पूरा अच्छे से, क्योंकि क्लीन रहेगा तो आगे कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगा। क्योंकि क्लीन करने से जो छोटे छोटे इसके पार्टिकल रहेंगे, अगर वो क्रैंक के केस में चले गए तो वो नॉइज़ करना चालू हो जाएगा, वापस इंजन पूरा उतारना पड़ेगा। उससे अच्छा पहले अच्छे से क्लीन करो, फिर आगे कुछ दिक्कत नहीं आएगी। चलो फिर क्लीन करते हैं, उसके बाद लगाते हैं सब कुछ, आराम से वो लगाएंगे सब। अभी देख सकते हो ये अभी चालू है क्लीनिंग करना। ये देखो ऐसा ब्लॉक है, पूरा क्लीन कर रहे हैं अच्छे से पेट्रोल मार के। देखो अभी इधर देखो कितना कचरा हुआ रहेगा नीचे, ये देख सकते हो कितना गंदा था। ये निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपको बाद में तकलीफ़ देगा गाड़ी। ये देख सकते हो ये ओल्ड वाला पिस्टन 125 का और अपना 150 का नया वाला पिस्टन। ये गाड़ी अभी लगाना चालू करेंगे सब कुछ अच्छे से। अभी देख सकते हो ये पिस्टन है, ये पिस्टन की रिंग है, इसके साथ आई है नए पिस्टन के साथ। और अभी ये पिस्टन के अंदर की रिंग और जो पिन लगते हैं दोनों बाजू में, ये पिन भी उनके साथ है। अभी वो चालू करेंगे लगाना, देखते हैं अभी आगे आगे आराम से। अभी लग रहा है अपना पिस्टन, देखो कितनी प्रोसेस रहती है सब इंजन उतारने में, वापस चढ़ाने में, तकलीफ वाला काम है बहुत। ये देख सकते हैं अपना 150 का पिस्टन झलक रहा है एकदम। बच गया हो। तो कार्बोरेटर है अपना मिकोनी वाला। पावर में तो पावर चेक करने के लिए दूसरा वीडियो बनाना पड़ेगा, क्योंकि अभी जब तक गाड़ी कुछ तो 1000 किलोमीटर या 1500 नहीं होता तब तक हम गाड़ी को ज़्यादा मतलब फुल थ्रॉटल दे के नहीं चला सकते। देखते अभी, वो भी एक परेशानी है। तो ये अभी हम बॉन्ड लगा रहे हैं, इससे क्या होगा, इससे इंजन में से एयर लीकेज नहीं होगा और कंप्रेशन भी अपना वीक नहीं होगा। इसकी वजह से हम सॉल्यूशन लगा रहे हैं ब्लॉक के पहले। देखो अभी ब्लॉक डाल रहे हैं हम पिस्टन के अंदर। अभी देख लो कैसे घुमा रहे, देखो देख सकते हैं। अभी इसी प्रोसेस से अभी ये परफेक्ट यहाँ पे लग जाएगा और उसके बाद हम एक एक आराम से नट बोल्ट पे टाइट कर लेंगे।
तो आपको भी क्वेश्चन आया रहेगा कि हमने ऐसा क्यों किया, क्योंकि देखो नया पिस्टन होने के बाद जब ब्लॉक हम डायरेक्टली लगाते जो थोड़ा भी इनलाइन होता है तो वापस वो अपना ब्लॉक को खाना चालू करेगा पिस्टन। तो इसकी वजह से हमने क्या किया, पहले थोड़ा सा पिस्टन घुमाया, इसके कारण जो बीच में परफेक्टली सेट हो गया। अभी ब्लॉक सेट होने के बाद आराम से सब कुछ टाइट करेंगे, क्योंकि वो लाइन टू लाइन एकदम मैच हो चुका है। अभी जो पिस्टन और ब्लॉक की पोजीशन है वो परफेक्ट हो चुकी है। देख सकते हो ये ब्लॉक हो गया, हेड हो गया। अभी हेड को टाइट करेंगे, ये इसके लगाएंगे, मतलब जो कार्बोरेटर का नीचे का पाइप रहता है वो करेंगे। उसके बाद जो है वापस एज इट इज़ गाड़ी फिट करेंगे। देखते अभी आवाज़ तो आपने सुना था, कितना गंदा आवाज़ आ रहा था गाड़ी का। देख सकते हो फाइनल सब हो चुका है सब। अभी लास्ट काम बेली पैनल लगा रहे हैं गाड़ी में। बेली होने के बाद अभी गाड़ी चालू करके दिखाएंगे। पेट्रोल का पंप सब लग चुका है, पेट्रोल भी ऑन किया है। चलो अभी गाड़ी चालू करेंगे, सब सामान पहले उठाएंगे, उसके बाद गाड़ी पूरी हो चुकी है रेडी। अभी फर्स्ट स्टार्ट करेंगे, क्या पता स्टार्ट होगी नहीं होगी, कैसे होगी। देख सकते हो गाइस आवाज़ तो पूरा जा चुका है। इसकी वजह से हमने यहाँ पे आ गए, थोड़ा सा दूर आ गए सिटी से, क्योंकि आवाज़ कुछ मतलब दूसरा वॉइस ना आ जाए। साइलेंसर और इंजन का आवाज़ पहले कितना आ रहा था और अभी उस मुकाबले अभी देखो, मतलब नहीं बोलता 70% आवाज़ कम हो चुका है। देखो ये थोड़ा क्लच बेल का आवाज़ है, वो तो आता ही हर RX में ये प्रॉब्लम है। बेल का थोड़ा लूज होता है, उसमें प्ले आता है तो ये इजीली आवाज़ चालू होता है। बाकी गाड़ी का आवाज़ देखो, अभी इंजन तो पूरा क्लीन हो चुका है, इधर तो कुछ आवाज़ भी नहीं आ रहा है। तो गाइज आपने देखा रहेगा कि ये जो जेड का आवाज़ है वो मैक्सिमम तो कम हो चुका है, पर अभी मेन सबसे बड़ी प्रोसेस है वो अपने को क्या करना है। जो गाड़ी है मतलब नया पिस्टन डालने के बाद, पिस्टन नया होता है उसको थोड़ा सा हीट करना रहता है। हीट करने के लिए अपने को गाड़ी नहीं बोला तो 1000 या 1500 किलोमीटर चलाना पड़ेगा। उससे जो आवाज़ है और भी कम हो जाएगा और भी गाड़ी स्मूथ हो जाएगी उससे। मतलब अपने को केयर क्या लेनी है गाड़ी की कि उसके पहले हम ओवर हीट करेंगे तो वापस वो सीज होने का प्रॉब्लम है, क्योंकि नया पिस्टन है वो उतना हीट नहीं हुआ है पिस्टन। इसकी वजह से उसको थोड़ा सेट करना पड़ेगा, उसके लिए गाड़ी चलानी पड़ेगी। उसके बाद में चाहिए तो और एक वीडियो डालूंगा और आपको बताऊंगा कि पूरा आवाज़ गया है कि नहीं गया। अभी भी थोड़ा आ रहा है वो पिस्टन का, क्योंकि पिस्टन अभी हार्ड है। पिस्टन हार्ड है तो स्लीव में थोड़ा बहुत घिस रहा है, वो थोड़ा बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगा। उसके बाद आवाज़ जो है पूरा के पूरा क्लीन हो जाएगा। और जो सेकंड आवाज़ आ रहा है वो तो क्लच बेल का आवाज़ है। बेल का आवाज़ हर मतलब जो RX ओन करते उनको सबको पता है कि बेल का आवाज़ क्या होता है, क्योंकि बेल में थोड़ा भी प्ले आता है तो उसका भी नॉइस आना चालू होता है। पर जो मेन था वो फर्स्ट आपने स्टार्टिंग को देखा रहेगा कि कितना आवाज़ आ रहा था, वो मैक्सिमम तो चला जा चुका है। अभी देखते हैं आगे आगे मैं वीडियो, और एक वीडियो बनाऊंगा पावर के लिए भी, कि अभी 125 का पिस्टन था, अभी 150 का हो गया तो पावर भी अपने को इंक्रीज़ मिलेगी गाड़ी में। तो उसका मैं सेपरेटली वीडियो डालूंगा 1000 किलोमीटर होने का। अभी तो फिलहाल मैं 1-2 दिन ही चला है, वीडियो थोड़ा लेट हो गया डालने के लिए। तो 301 किलोमीटर मेरा हो चुका है। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा जब भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा किलोमीटर, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा, उसमें आपको दिखेगा पूरा नॉइस अपना जा चुका है। तो थैंक यू गाइस वीडियो देखने के लिए, ऐसे ही वीडियो देखते रहिए। थैंक यू।